आज तो भाई मौसम बना सुहाना है। अबे ये ले भाई, इसको गिराना मत। ले साले, और ले भाई, मैं एक कप मटका चुरा के लिया, जल्दी चल। ओ भाई ये क्या हो गया? कल्लू मैं यहाँ पे ईट दीवार बना रहा हूँ, तुम इसको ईट पकड़ाते रहे। अबे ये क्या कर रहा है भाई? इसको मेरे कंधे पे रख दे। अबे चलो भाई दोबारा ट्राई करता हूँ। अबे जो ऐसी और वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।